हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रसन्नजीत और आप लोगों को स्वागत करता हूं मेरे स्ट्रीट फूड शॉर्ट्स में। आई होप आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। मैं रास्ते से जा रहा था तो अचानक भैया की स्टॉल पर मेरी नज़र पड़ी। भैया की अमेजिंग फ्रूट कटिंग स्किल है। मुझे ऐसे भी गुआवा खाना बहुत ही पसंद है। आई होप आप लोगों को मेरी शॉर्ट्स अच्छी लगी है।